जो यहाँ पे मैं नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे नहीं पता क्यों नहीं हो रहा है, लेकिन ये फंक्शन वर्क नहीं कर रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों आज हम लोग जो है अनबॉक्स करने वाले हैं HP की तरफ से आने वाला ये मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड, जिसका मॉडल नंबर है GK320। और रिसेंटली मैंने और एक वीडियो अपलोड की थी HP के ही मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड के बारे में, जिसका मॉडल नंबर है GK600YS। और उसकी बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी बढ़िया लगी थी, काफ़ी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी उसकी मुझे लगी थी। और अगर आप लोग ने वो वीडियो अब तक नहीं देखा है तो चाहिए यहाँ पे आई बटन में जाके वो वीडियो जल्दी से देख लीजिए। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में हम लोग करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, इसके देखते हैं स्पेसिफिकेशन के बारे में, इसकी बैकलाइट LED कैसे वर्क करती है, और लास्ट में देखेंगे कि ये प्रोडक्ट जो है वैल्यू फॉर मनी है या नहीं। सबसे पहले बॉक्स के आउटर को हम लोग यहाँ पे देखें तो फ्रंट साइड पे ही आपको GK320 जो कि इसका मॉडल नंबर है लिखा हुआ दिख जाएगा, और बॉटम राइट साइड पे जो आपको दिखेगा कि इसके अंदर कौन सी स्विचेस यूज़ की गई है। तो इसमें यूज़ की गई है ब्लू स्विचेस। और बॉक्स की अंडर साइड की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको बॉटम लेफ्ट में स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएंगी। तो चलिए फटाफट से करते हैं बॉक्स को ओपन। कुछ इस तरह की आपको जो है पैकिंग मिलने वाली है। सबसे पहले आपको कुछ इस तरह का की कैप्स रिमोट देखने मिल जाएगा। फिर यहाँ पे ये कीबोर्ड रैप है, और कुछ मैनुअल्स और वारंटी कार्ड वगैरह आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगी। तो सबसे पहले हम लोग अगर यहाँ पे मैनुअल रेफ़र करें तो मैनुअल आपको जो है कंपलसरी रेफ़र करनी होगी, क्योंकि 4.3 पे और यहाँ पे जो है आपको डिफ़ॉल्ट LEDs के कुछ कंट्रोल्स देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि फंक्शन की से एक्टिवेट होते हैं। फंक्शन की के साथ आपको 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 तक आपको यहाँ पे जो है फंक्शन की के साथ इसके बैकलाइट LEDs के कंट्रोल मिल रहे हैं। और इस तरफ अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो है आप लोग इंसर्ट होम पेज अप पेज डाउन और डिलीट की से जो है इसकी बैकलाइट LEDs की पैटर्न या फिर कलर्स आप इसे कंट्रोल कर सकते हो, जो कि आपको फंक्शन की प्लस ये सारे स्विचेस जो है आपको साइमल्टेनियसली प्रेस करने से मिलेगा। तो चलिए किस तरह से ये वर्क करता है जल्दी से वीडियो में देख लेते हैं। और साथ में यहाँ पे कुछ वारंटी डॉक्यूमेंट्स है और ये कुछ प्रोडक्ट नोटिस वगैरह यहाँ पे मिलता है। तो इसको रखते हैं साइड पे, और कुछ इस तरह का कीबोर्ड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे जो हम लोग इसकी केबल की बात करते हैं, यहाँ पे आपको ब्रेडेड केबल तो नहीं मिलता है, लेकिन इसकी थिकनेस काफ़ी अच्छी है। तो ये काफ़ी अच्छी थिकनेस के साथ यहाँ पे आपको मिलता है। और यहाँ पे जो है सोलेनॉइड भी है, जिसकी मदद से ये आउटर इलेक्ट्रिकल चार्जेस को जो है आपके कीबोर्ड या फिर कंप्यूटर पे जाने नहीं देता, और कीबोर्ड को जो है प्रोडक्ट करता है इलेक्ट्रिकल चार्जेस से। और ये केबल जो है 1.8 मीटर लॉन्ग है, ताकि आप इसको दूर से ही जो है ऑपरेट कर सको। और कुछ इस तरह का जो है आपको कीबोर्ड देखने के लिए मिल जाएगा यहाँ पे। और फ्रंट प्लेट की अगर मैं बात करूँ तो ये फ्रंट प्लेट आपको जो है प्लास्टिक की प्लेट मिलने वाली है। पूरा का पूरा जो है यहाँ पे PVC बिल्ट कीबोर्ड आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और बैक साइड पे यहाँ पे कुछ इस तरह के लेग्स है, जो कि आप हाइट एडजस्टमेंट करने के लिए यूज़ कर सकते हो। तो कुछ इस तरह का फ्रंट में कीबोर्ड है, सिंपल सा लुक है। और अगर मैं इसको साइड से देखूँ तो साइड पे आपके जो पुराने वाले वाइट कीबोर्ड आते थे उसके कुछ लुक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, थिन टू थिक, और वो भी यहाँ पे जो है आपको कीज कर्व के साथ। तो चलिए अब की को हम लोग यहाँ पे जो यूज़ करके देखते हैं कि किस तरह की ये कीज हमें फील होती है टाइप करने पर। तो अभी तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मुझे यहाँ पे मिल रहा है टाइप करने पर। ओके, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है। तो ये मैंने टाइप किया सब्सक्राइब, तो आप लोग भी जल्दी से जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे बहुत सारे वीडियोस भी आने वाले हैं। तो चलिए अभी इसको करते हैं हम लोग PC के साथ कनेक्ट, और देखते हैं इसकी बैकलाइट LED कैसी है और किस तरह से जो है ये वर्क करता है पूरा का पूरा कीबोर्ड, और क्या क्या फीचर्स इसमें हम लोग को मिलते हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने कीबोर्ड अपने सिस्टम के साथ कनेक्ट कर लिया है, लेकिन अभी सिस्टम मैंने ऑन नहीं किया है, क्योंकि मुझे आप लोग को दिखाना है इस कीबोर्ड की बैकलाइट्स का इन एनिमेशन, जो कि काफ़ी शानदार रहने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं इन 3 2 1।
तो देखा आप लोगों ने दोस्तों कितना शानदार इन एनिमेशन था। अगर आपको मैं फिर से एक बार दिखाऊं तो अब ये जो है कंटिन्यू पैटर्न यहाँ पे फॉलो कर रहा है सॉल्व वाला, और फिर सेंटर में आके यहीं से जो है फिर से पिकअप लेगा और शानदार एनिमेशन यहाँ पे हम लोग को देखने के लिए मिलता है। और साथ में मेरे पास यहाँ पे जो है मैं रेगुलर यूज़ करता हूँ आर्टिक फॉक्स का माउस। ये भी मुझे यूज़ करते हुए शायद 6 या 7 महीने हो गए और काफ़ी अच्छा मुझे रिस्पॉन्स और परफॉर्मेंस दे रहा है। तो इसकी लिंक भी जो है मैं डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दूँगा, तो आप लोग भी अगर इसको परचेस करना चाहो तो ये कर सकते हो। और साथ में इसका कीबोर्ड भी है मेरे पास, जो कि पूरा का पूरा वाइट और ट्रांसलूसेंट बॉडी के साथ आता है। तो कीबोर्ड की अगर मैं फर्स्ट इंप्रेशन की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे जो है काफ़ी अच्छी इसकी की लगी, क्योंकि की के ऊपर जो है मुझे यहाँ पे इसके जो टेक्स्ट लिखे हुए काफ़ी बड़े बड़े और बोल्ड अक्षरों में टेक्स्ट लिखे हुए, जिसके अंदर से लाइट जो एमिट हो रही है काफ़ी बढ़िया यहाँ पे मुझे रिजल्ट दे रहा है। यहाँ पे बॉटम साइड से नहीं, लेकिन कीज़ के अंदर से जो लाइट रिफ्लेक्ट हो रही है काफ़ी बढ़िया दिख रही है। फ्रंट एनिमेशन आपने देख लिया इसका LED का, और यहाँ पे जो है आपको नम लॉक, कैप्स लॉक, स्क्रॉल लॉक और लास्ट में ये जो है आपको विंडोज़ की लॉक का ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि कुछ इस तरह से एक्टिवेट होता है। सबसे पहले आपको फंक्शन की प्रेस करनी होगी, और जैसे आप विंडोज़ की प्रेस करोगे तो यहाँ पे विन लॉक का की लाइट जो है एक्टिवेट हो जाएगा कुछ इस तरह से। और अगर आपको फिर से ये डीएक्टिवेट करना हो तो फंक्शन के साथ विंडोज़ की प्रेस करिए और ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। ये स्पेशल फीचर बिल्ड किया गया है गेमर्स के लिए, क्योंकि ये कीबोर्ड है गेमिंग का। तो यहाँ पे जो है एरो की के ऊपर ही आपको HP का एक लोगो देखने को मिल जाएगा, जो कि प्रिंट किया हुआ है प्लास्टिक की इस बॉडी पे। और यहाँ पे भी ये प्लास्टिक की सीट है जो कि पेस्ट की गई है यहाँ LEDs की ऊपर की तरफ। तो कुछ इस तरह का कीबोर्ड है। इसकी आप लोग कीज़ देख सकते हो कि इसकी हाइट कितनी है, और ये 4 mm तक जो है इसका डिस्टेंस ट्रैवल है। और इस कीबोर्ड की अगर मैं वेट की बात करूँ तो ये तकरीबन 870 ग्राम के आसपास आपको वेट इसका मिल जाएगा, क्योंकि इसके ऊपर जो है आपको मेटल प्लेट्स नहीं मिलती है, और ये कीबोर्ड इतना हैवी भी नहीं होने वाला है। क्योंकि लास्ट मैंने जो कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग और रिव्यू किया था वो था GK600YH, जिसके ऊपर आप लोग को पूरी की पूरी मेटल प्लेट मिल जाती है, जिसका लुक काफ़ी बढ़िया और बहुत ही शानदार आता है। उसकी वजह से उसका जो वेट था वो 950 के आसपास था, और इसका वेट है 870 ग्राम्स ओनली। और इसके मैं लेग्स की बात करूँ तो लेग्स से कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि यहाँ पे रखने पे ये ज़्यादा हाइट नहीं गेन कर पाता है, क्योंकि लेग्स जो है काफ़ी स्लैंट हो जाते हैं। इसकी वजह से जो है ये हाइट ज़्यादा गेन नहीं कर पाता है। तो चलिए, ये तो इसका हम लोग ने एक्सटर्नल दे दिया, और अभी देखते हैं इसकी LEDs कैसे वर्क करती है और किस तरह से जो है आप इसको चेंज वगैरह कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे फंक्शन की मैंडेटरी है, और फंक्शन की के साथ अगर आप लोग 1 2 3 4 5 6 7 8 यहाँ तक प्रेस करोगे तो ये कीज़ जो है आपको अलग अलग लाइट फॉर्मेशन देने वाली है, जो कि पहले से ही प्री सेट की गई है। अगर आप लोग गेम खेल रहे हो तो आपको इस तरह से WSD का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होने वाला है, और कुछ इस तरह की आपको लाइट पैटर्न चाहिए होगी, तो आप लोग को जो है डिस्ट्रैक्शन ना हो ज़्यादा। फिर अगर चाहो कि पूरी की पूरी लाइट्स आपको चेंज करनी हो तो किस तरह से आपको जो है चेंज कर सकते हो। तो इंसर्ट, होम, पेज अप, पेज डाउन और डिलीट की में जो है 4 आपको ऑप्शंस अवेलेबल है कि आप 4 अलग अलग मोड्स उसमें जो है चेंज कर सकते हो। ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ, मतलब ऑफ। फिर होम की बात करते हैं। यहाँ पे होम, इसमें आपको जो है अलग अलग ब्रीदिंग और पैटर्न्स वगैरह मिल जाएंगी। और आप लोग को ये एनिमेशन जो है स्लो लग रहा हो तो आप फंक्शन की के साथ राइट क्लिक प्रेस करिए, तो यहाँ पे जो इसका रिस्पॉन्स टाइम जो है फास्ट हो जाएगा। और अगर इसके साथ आप लोग लेफ़्ट की प्रेस कर रहे हो तो इसको रिस्पॉन्स टाइम जो है बहुत ही स्लो हो जाएगा। और अगर आपको इसकी इंटेंसिटी सेट करनी हो तो अप एरो से इसकी इंटेंसिटी बढ़ा सकते हो, और फंक्शन के साथ डाउन एरो के साथ इसकी इंटेंसिटी कम कर सकते हो। और यहाँ पे ये ऑफ हो गई है तो कुछ इतनी इंटेंसिटी आपकी लो में हो जाएगी। तो यहाँ पे फ़िलहाल फुल रहने देते हैं। साथ में यहाँ पे आते हैं होम की पे, तो यहाँ पे जो है आपको दूसरा एनिमेशन देखने के लिए मिल जाएगा होम की के साथ। फिर यहाँ पे और एक बार होम की प्रेस करते हैं। यहाँ पे जो प्रेस करोगे बटन से आप उसके ऊपर जो है एनिमेशन देखने के लिए आपको मिल जाएगा। और इस तरह से आप इसको जो है एनिमेशन को फास्ट भी कर सकते हो।
तो कुछ इस तरह से ये फास्ट एनिमेशन में आपका हो जाएगा। फिर आते हैं पेज अप पे। तो कुछ इस तरह से पेज अप में आपको जो है सारे एनिमेशंस देखने मिलने वाले हैं। ये स्टार्टिंग एनिमेशन था, उस तरह का कुछ एनिमेशन है। फिर चेंज करें तो कुछ इस तरह का एनिमेशन है, ये आपका स्टार्टिंग एनिमेशन। फिर ये वाला एनिमेशन आपको मिल जाएगा, साथ में ये वाला जो एनिमेशन है लास्ट एनिमेशन है फंक्शन पेज अप का। फिर आते हैं पेज डाउन पे। तो पेज डाउन पे कुछ इस तरह से डिस्को लाइट्स टाइप आप देख पाओगे। और इसकी अगर आपको स्पीड बढ़ानी हो तो ये आपकी फुल स्पीड है, और स्लो करनी हो तो ये आपकी जो है स्लोएस्ट स्पीड है। फिर आते हैं पेज डाउन पे। तो और एक एनिमेशन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और ये वेव्स टाइप यहाँ पे एनिमेशन आपको देखने मिल रही होगी। फिर आते हैं डिलीट पे। तो डिलीट पे भी कुछ इस तरह की एनिमेशन आपको यहाँ पे देखने मिल रही होगी। सेकंड एनिमेशन जो कि वेव्स है। थर्ड एनिमेशन जो कि सेंटर से यहाँ पे वेव निकल रही है। फोर्थ एनिमेशन यहाँ पे पूरी लाइन यहाँ पे जो है जा रही है वेव की एक। तो ये थी कुछ एनिमेशंस। और फंक्शन की के साथ अगर आप लोग एंड की प्रेस करो तो यहाँ पे आप अपनी खुद की जो है कीज की एनिमेशन सेट कर सकते हो, लेकिन आई डोंट नो क्यों, लेकिन ये सेट नहीं हो रही है। अगर आप लोग को मैं इसकी मैनुअल में दिखाऊं तो यहाँ पे जो है लिखा हुआ है कि F9 से जो आप सेल्फ डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो, और F09 से 0 से जो है सेल्फ डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो। और उसी तरह से यहाँ पे आप लोग देखोगे तो एंड पे लिखा हुआ है कस्टम बैकलाइट रिकॉर्डिंग, और F के साथ एस्केप भी प्रेस करोगे तो बैक टू रिकॉर्ड पे चला जाएगा। इट मीन्स कि ये रीसेट होने वाला है। लेकिन कस्टम बैकलाइट रिकॉर्डिंग आप एंड से कर सकते हो, लेकिन वो जो यहाँ पे मैं नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे नहीं पता क्यों नहीं हो रहा है, लेकिन ये फंक्शन वर्क नहीं कर रहा है यहाँ पे। और ये बुक आपको रेफ़र करनी होगी क्योंकि फंक्शन की के साथ जो है F1 2 3 4 5 6 वगैरह 12 तक जो यहाँ पे कीज़ है उसके साथ आपको काफ़ी सारे जो है यहाँ पे शॉर्टकट्स मिलने वाले हैं। तो ये आपको बुक जो है रेफ़र करनी ही होगी। और अगर इसकी मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो ये जो है आपको अमेज़न पे तकरीबन 1400 से 1500 के आसपास इसकी रेंज मिल जाएगी। और ये कीबोर्ड जो है लास्ट मेरे अनबॉक्सिंग किए हुए कीबोर्ड से जो है 400 रुपये कम है, और ये वैल्यू फॉर मनी आप लोग इसको कह सकते हो क्योंकि इसकी बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी PVC ग्रेड से की गई है। हालांकि ये PVC है लेकिन अच्छी PVC ग्रेड से इसकी की गई है। और केबल की क्वालिटी और इसकी बैकलाइट रिस्पॉन्स की मैं बात करूँ तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पे आपको बैकलाइट रिस्पॉन्स भी मिल रहा है। अगर मैं लाइट्स ऑफ करूँ तो आपको बैकलाइट रिस्पॉन्स एग्जैक्टली पता चलेगा। इसका काफ़ी अच्छी बैकलाइट रिस्पॉन्स है। और अगर इसको आपको लो करो तो लो में भी आपको जो है अच्छी बैकलाइट रिस्पॉन्स यहाँ पे मिलने वाली है। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। और वीडियो को हो सके तो लाइक कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो पे कमेंट करना मत भूलिएगा कि आपको ये कीबोर्ड का रिव्यू कैसा लगा और आप लोग कौन सा कीबोर्ड प्रीफर करना चाहोगे, ये 320 या फिर आप लोग जो है GK 600YS पसंद करना चाहोगे, जो कि मैंने लास्ट अपने वीडियो में अनबॉक्सिंग किया था। और आपको किस तरह की ये प्रोडक्ट की क्वालिटी लगी और क्या आपको लगता है कि ये कीबोर्ड परचेस करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। और चैनल को जो है सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि आगे भी बहुत सारे इसी तरह के वीडियोस आपके सामने लेके आने वाला हूँ। और बने रहिएगा चैनल पे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय फ्रेंड्स।